बटेर ऐसा जीव है, ये छोटा जीव है, तो इसमें अटैक करने का ज्यादा गुंजाइश रहता है। अच्छा, तो इसलिए मुर्गी में अटैक कम करते हैं, इसमें अटैक ज्यादा करते हैं, छोटा जीव है ये। तो इसलिए इसको हम लोग बारीक जाली से इसको बनाए हैं और इसलिए इसको मजबूत बनाए। मजबूत बनाने के एक फायदा भी है सर, है ना। बहुत सारे लोग जुगाड़ू बनाते हैं, मैं नहीं पता उसके बारे में। पिछले साल जब हमारे गाँव में तूफान आया, तो हमारे गांव के बाजू वाला जो पोल्ट्री फार्म है, उसका आधा सेट उड़ के चला गया था। अच्छा, बाहर चला गया था। लेकिन वही तूफान हमारे एरिया को क्रॉस करके गया, लेकिन मेरा एक भी कोई नुकसान नहीं हुआ। इवन देन ये जो पोल देख रहे हैं आप, ये दोनों पोल गिर गया था। अच्छा, तूफान से। ये जो बिजली खंभा है और वो वाला बिजली खंभा है, वो भी गिर चुका था। लेकिन फार्म में कोई नुकसान नहीं हुआ। अच्छा, कारण है इसकी मजबूती।